नागपूरच्या कोठारी ज्वेलर्समध्ये एका व्यक्तीने नितीन गडकरी यांचे चीफ सेक्रेटरी असल्याचा दावा करून फसवणूक केल्याचा प्रकार समोर आला आहे सुनरांच्या व्हॉट्सअप ग्रुपमध्ये संबंधित सुनारांना आपली फसवणूक झाल्याचे समजले असता त्यांनी त्वरित पोलीस स्टेशन गाठून घडलेल्या प्रकाराची तक्रार नोंदली आहे नागपूरच्या कोठारी ज्वेलर्समध्ये एका व्यक्तीने नितीन गडकरी यांचे चीफ सेक्रेटरी असल्याचा दावा करत सोन्याची खरेदी केली आणि खोटा चेक देऊन फसवणूक केले असल्याची तक्रार नोंदविण्यात आली आहे संबंधित व्यक्तीने दुकानात येऊन दोन सोन्याच्या चेन अंदाजे किंमत दोन लाख सत्तावन्न हजार रुपयांची खरेदी केल्या आणि सदरच्या रकमेचा चेकसुद्धा दुकानदारांना दिला दुकानाच्या मालकाने चेक स्वीकारण्यास नकार दिला परंतु सहसंचालकाने फोनवरून चेक स्वीकारण्यास होकार दिला आणि संबंधित व्यक्ती दागिने खरेदी करून निघून गेला मात्र थोड्या वेळाने नागपूरच्या सोनारांच्या व्हॉट्सअप ग्रुपवर एक मेसेज आला एक व्यक्ती नितीन गडकरी यांचे खोटे चेक देऊन फसवणूक करत असल्याची माहिती दिली या माहितीवरून कोठारी ज्वेलर्सने तत्काळ पोलिसांकडे तक्रार केली तपासात आरोपीचे नाव राजवीर चावला असे निष्पन्न झाले असून तो दिल्लीचा रहिवाशी असल्याचे समोर आले आहे आरोपी भाड्याने गाडी घेऊन नितीन गडकरी यांची चीफ सेक्रेटरी असल्याचा खोटा दावा करतो खोटे चेक देऊन फसवणूक करत असल्याची माहिती पोलीस तपासात निष्पन्न झाली घडलेल्या अपराधाची माहिती वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक विनायक गोल्हे यांनी सिटी न्यूजशी बोलताना दिली पच्चीस डिसेंबर दो हजार चोवीस को शाम के समय में हमारे अंबाजरी पोलीस स्टेशन के एरिया में कोठारी ज्वेलर्स है कोटारी ज्वेलर्स से जो जी तकरारदार आए उन्होंने बताया कि उनके ज्वेलर्स में एक शख्स जो खुद को खुद का नाम राजवीर चावला बताया और उन्होंने माननीय केंद्रीय मंत्री नितिन जी गडकरी इनका चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है ऐसा बताकर कुछ सोना खरीदा दो लाख सत्तावन हज़ार रुपये का और चेक का पेमेंट देना चाहा उनके मालिक ने पहला उसको मना किया था मगर उसके दूसरे डायरेक्टर थे करण कोठारी जी उन्होंने फिर उनको फ़ोन पे बात किया और वापस कन्विन्स करने का कोशिश किया तभी उन्होंने हाँ बोलने से उन्होंने वो चेक दिया और दो लाख सत्तावन हज़ार रुपये का इकतीस ग्राम सोना का दो चेन परचेज किया उसके थोड़ा देर बाद में उनके एक व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वेलर्स एसोसिएशन के एक मैसेज आया जो नागपुर सरापा एसोसिएशन के सेक्रेटरी है राजेश रोकड़े जी कि ऐसा ऐसा बंदा हमारे रोकड़े ज्वेलर्स में भी आया था और उन्होंने नितिन जी गडकरी साहब का चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर बताकर कुछ सोना खरीदना चाहा है और उन्होंने उसको मना किया है ऐसा कोई आया तो आप सतर्क रहें तभी पूरे नागपुर में पूरे सरापा ज्वेलर्स वाले में एक भगदड़ मच गई और तभी मालूम पड़ा कि और ऐसा ही प्रयास भटुक भाई ज्वेलर्स में भी उन्होंने किया था वहाँ से पाँच लाख रुपये का सोना खरीद कर चेक दिया था ऐसी जानकारी देने के बाद में हमने तुरंत अंबाजरी पुलिस स्टेशन में अपराध नंबर सेवन एटी फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर कलम तीन सौ अठारह चार और तीन सौ उन्नीस दो के अंतर्गत हमने एफ आर रजिस्टर किया है और हमने पूरी जानकारी ली तभी हमें मालूम पड़ा इस शख्स का नाम है राजवीर सिंह मलकित सिंह और राजवीर सिंह चावला है और इसका रहना है दिल्ली अभी उसका मोबाइल का डिटेल्स और अकाउंट का डिटेल्स ये सब लेके हम उसको जल्दी से जल्दी तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं और इसमें और भी जानकारी मिला है कि ये आ, कल ही दोपहर को एक बजे के पास तहसील थाने के अंतर्गत एक होटल में उसने स्टे किया और दो घंटे के बाद में एक आ, रेंट पे कार लिया और उसमें से ये पूरे नागपुर में 10 से 12 ज्वेल्स में उसने ये प्रयास करने का कोशिश किया है इसका पूरा जानकारी लेके हमारे माननीय सी पी सर आ, और जॉइंट सी पी सर रीजन सर डी सी पी सर ए सी पी सर इनके मार्गदर्शन के मुताबिक हम इस आरोपी का पूरा जास्त निकाल कर जलद पकडण्याचा कोशिश कर संबंधित तक्रारीची नोंद घेत तपास सुरू केला आहे पोलिसांनी आरोपीला लवकरच अटक करण्याचे आश्वासन सुद्धा यावेळी देण्यात आले